Good evening, all guys. Welcome to my Easy English channel, English Grammar. आज हम लोग टॉपिक लेके आए हैं वर्ड्स डिनोटिंग साउंड्स। जिस टॉपिक पर बात करेंगे वर्ड्स डिनोटिंग साउंड्स। सम साउंड्स हैं और उन साउंड्स को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इन साउंड्स को पूरा डेकोरेट किया गया है, डिनोटिंग साउंड किया गया है। और जैसे फर्स्ट है कॉक्स। कॉक्स साउंड करता है क्रो। ऑल स्टूडेंट्स नोटबुक पेन लेकर बैठेंगे जिससे कि वो नोट डाउन भी करते रहेंगे। देखते हैं, फर्स्ट है आपका कॉक्स। कॉक्स साउंड क्रो। कॉक साउंड क्रो। नेक्स्ट आउल्स जो साउंड निकालता है वो है हूट। हूट। कैटल जो साउंड निकालता है वो है लो। LOW। नेक्स्ट कैमल्स जो साउंड निकालता है वो है ग्रंट। मैं आशा करता हूं कि आप सब नोट करते चलेंगे और आप नोटबुक और पेन जरूर लेकर बैठिए। नेक्स्ट है पिग्स। और पिग्स जो साउंड निकालता है वो ग्रंट साउंड निकालता है। नेक्स्ट माइस। माइस जो साउंड निकालता है वो स्क्विक्स करता है। नेक्स्ट एलिफेंट जो साउंड निकालता है वो ट्रम्पेट होता है, ट्रम्पेट करता है। वो साउंड अपना निकालता है जब एलिफेंट तो ट्रम्पेट करता है। एसएस जो साउंड निकालता है ब्रे। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करना और सब्सक्राइब जरूर कर देना यदि आपको वीडियो ये पसंद आई हो तो। नेक्स्ट वर्ड है गोट्स आर सीप। तो गोट्स ऑइन का साउंड निकालती है और सीप ब्लीट का साउंड निकालती है। नेक्स्ट है नाइटिंगल। नाइटिंगल साउंड जो निकालती है वॉर्बल। वॉर्बल का साउंड निकालती है वॉर्बल। नेक्स्ट 11 नंबर जो है क्रोज जो साउंड निकालता है वो काव। काव का साउंड निकालता है काव। अगर नेक्स्ट है स्क्वायरल्स जो साउंड निकालती है वो स्क्वीक। स्क्वीक। नोट डाउन करते चलेंगे ऑल फ्रेंड्स। दोस्तों इसको नोट करते हुए चलिए और नोट करते हुए चलेंगे तो आपके माइंड में सेट रहेगा। और फिर आपको मैं इसके बाद वीडियो को अंत तक जरूर देखें। इसके बाद मैं इसी पर प्रैक्टिस कराऊंगा। इसी के क्वेश्चन होंगे और इसको आप प्रैक्टिस अंत में जरूर करवाएंगे, इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। नेक्स्ट है फ्रॉक्स। फ्रॉक्स जो साउंड निकालता है वो कोक करता है। और बियर्स जो साउंड निकालता है वो ग्राउल का साउंड निकालता है। और लायंस जो साउंड निकालता है वो रोर करता है। नेक्स्ट है मंकीज साउंड जो करता है वो चैटर है। नेक्स्ट है डक्स जो साउंड करता है वो क्वेक है। नेक्स्ट कैट्स जो साउंड करता है वो म्यू और पर। और नेक्स्ट हैन जो साउंड करता है वो क्लक है। क्लक। हैन स्पीक्स क्लक। क्लक साउंड निकालती है। बुल्स जो साउंड करता है वो बिलो होता है, बिलो। नेक्स्ट पीजन्स जो साउंड निकालती है वो कू होती है। नेक्स्ट
क्रिकेट जो साउंड निकालते हैं वो चर्प करती है। जयकाल्स जो साउंड निकालती है वो हाउल करते हुए, उसका साउंड हाउल कहा जाता है जयकाल्स के साउंड को। और डॉग्स के साउंड को जनरली आप लोग जानते हैं बार्क कहा जाता है या एल्फ कहा जाता है, एल्फ या बार्क। नेक्स्ट, टाइगर्स जो साउंड निकालता है उसको हम लोग फ्रेंड्स रोर बोलते हैं, रोर। टाइगर्स और लायंस एज ए लाइक साउंड, सेम साउंड। टाइगर्स एंड लायंस सेम साउंड, रोर। नेक्स्ट है हार्स जो साउंड निकालता है वो नाई या स्नॉट। नेक्स्ट जो बर्ड साउंड निकालते हैं वो सिंग्स, वर्बल, चर्प, ट्विटर। सिंग्स, वर्बल, चर्प, ट्विटर। और क्रीज जो साउंड निकालता है वो कैकल। नेक्स्ट, बीज जो साउंड करती है हमिंग का या हम का। ड्रोन जो आपका कैमरा बना हुआ है, ड्रोन उसी से रिलेटेड है। ड्रोन साउंड करती हुई बीज साउंड करती है ड्रोन। नेक्स्ट है बज। और लास्ट है सीप जो साउंड करती है वो ब्लीड का। यदि आपको फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। और नेक्स्ट इसी पे हम आगे भी प्रैक्टिस करवाएंगे आपको सम क्वेश्चंस बेस्ड ऑन साउंड्स पर ही। देखिए 5 क्वेश्चन है आपके और इस पर बेस्ड करेंगे और नोट डाउन जरूर कर लेंगे। आप कॉपी पेन के साथ बैठिए और इसको नोट करते हुए आप लिख लीजिए ताकि ये आपके माइंड में बना रहे। तो व्हाट इज द साउंड ऑफ लायन, तो आपका आंसर होना चाहिए, आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं आपका आंसर क्या होगा। व्हाट इज द साउंड ऑफ लायन, तो साउंड व्हाट इज द साउंड ऑफ लायन, आंसर होगा रोर। नेक्स्ट है व्हाट इज द साउंड ऑफ कैट्स, तो कैट्स का साउंड होता है गाइस म्यू, पर। नेक्स्ट, व्हिच डज एनिमल स्पीक चैटर, कौन सा, व्हिच डज एनिमल स्पीक्स चैटर, तो आंसर है मंकी। मंकीज एनिमल स्पीक चैटर। नेक्स्ट है व्हाट इज द साउंड ऑफ हार्स, व्हाट इज द साउंड ऑफ हार्स, आंसर आप लोग एक बार बताएंगे कमेंट बॉक्स में। तो आप सभी नोट कर दीजिए कमेंट बॉक्स में आंसर, जो आंसर होगा नाई। नेक्स्ट, स्नॉट, स्नॉट। नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है व्हाट इज द साउंड ऑफ क्रिकेट, चर्प, चर्प इज द साउंड ऑफ क्रिकेट। गाइस आपको ये वीडियो कैसी लगी, यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। थैंक यू ऑल ऑफ यू। अब आपसे फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो लेकर, आपके ग्रामर के वीडियो होंगे। थैंक यू ऑल ऑफ यू, बाय बाय।